ਅਸੀਂ ਆਈ 26 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੁੰਦੇ ਹੁੰਨੇ ਆ ਜਦੋਂ 1 ਮਹੀਨਾ ਪੂਰਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇਹ 26 ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਅਦਾਰਾਂ ਤੇ ਬੈਠਣ ਸਾਨੂੰ 7 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਪਿਛਲੇ ਸਾਡੀਆਂ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਹੋਈਆਂ ਤੇ ਵੀ ਕੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਦਈਏ ਉੱਥੇ ਫੈਸਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਵੀ ਸਾਰੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਵਰਨਰਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਪੱਤਰ ਦਈਏ ਤੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਨੂੰ ਯਾਦ ਪੱਤਰ ਜਾਵੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਦੋ ਦਿੱਤੇ ਉਹ ਸਮਝ ਲੈ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਰੱਖਿਆ ਸੀ 5000 ਦਾ ਇਕੱਠ पर कट साड़ी अंग तो वध होगा कट मेरा ख्याल 50,000 मंगू होया चलो फिर भी शांत रहा तो दो नाके जे कह दिए तोड़ के सानू गाहां जाना पै गया असी उत्थे पहुंचे मेरे हिसाब मुताबक 18 साल बाद सानू जे कह दिए चंडीगढ़ च बन नहीं दिता प्रशासन ने चंडीगढ़ प्रशासन सरकारां ने ऐतकी किसानां ने ते आम लोगों ने आपदे जोर दे नाल उत्थे पहुंचे ने बड़ा शांतमई प्रोग्राम चलिया चलो माड़ा मोटा धक्का मुक्की तो होंगी रही पानी भी पाया उन्होंने इन्ना तो चलता ही रहा है पर एक साड़ी सब तो गल बाहर है भी शांतमई प्रोग्राम निबल गया जिहड़ा कुछ साढ़े आगुआ ते परचे दर्ज करे ने चाहे कोई साडा गायक है चाहे कोई फिल्म स्टार है चाहे कोई मतलब संस्थावां दा कोई सेवा करता है कुछ मुद्दा वाले उन्होंने बंदा तो कोई साढ़े आगुआ से इस गल की असी संयुक्त मोर्चे वालों निखेधी की गई हैगी निखेधी भी सेंटर सरकार की तो जे कह दिए चंडीगढ़ प्रशासन की तो नाल गवर्नर की भी होगी असी उन्हों आपका याद पत्र देन गए आजाद तौर पर दिता गा भी वो जे परचे ने वापस लवे तो नहीं सानू अगलिया दिन साड़िया मीटिंग हो जा रही है कोई तो सख्त स्टैंड लेना पूगा लवेंगे लाजमी नहीं ये तो नहीं गल हैगी भी जूनियर सरकी जो पहलिया गल् हुई सरकार ने सानू उदी कहा भी असी इन्हों मतलब जोड़ा सू गलत लगते ने गे वो मतलब मदा कढ़ देने बिचों मदा तो आई सरकार फिर सरकार आई भी असी 2.5 साल पिछे 3 साल पिछे इन्हों पिछे पा दें पर असी जथेबंदियां आपदी इस गल ते नहीं भी असी जिहड़ी चीज़ लैके आए उस इन्हां सरकार तो पिछे हटी है जिहड़ा तुसीं इक देखो सरकार दा ते इस पार्टी दा सियासी तौर पर बहुत बड़ा नुकसान होया दो गल्लां तिन्न दी गल जी जित होई है एक तो मोदी पार्टी के अंदरों बगावत हो गई जिहड़ी अज तक होई नहीं थी भी तू किसानां नाल समझौता कर दूसरा उन्हें किते भी आपदे बंदे खड़े करे ने चाहे पंजाब दे विच एमसी खड़े करे ने जिहदी सरकार 19 MC जितन 3000 दे विचों तक पार्टी की घटिया कार्यकारी है उन्होंने फिर उन्होंने यूपी दे विच सरपंच खड़े करे उत्थे चौथा हिस्सा जितते ने फिर बंगाल चों 3 स्टेटां चों होर चों बुरी तरह हारे ने यह तो नहीं है भी गल दे सरकार दे कंध ते जूनी सरकी वो जूं सरकी है वो फिर मैं की कहां भी बशर्म की डुड गई दाल कहिंदा भुंजे खावांगे सरकार ने एक बशर्मी धारी हुई हैगी एक तो जे ਇਹ ਅੰਦੋਲਨ ਸਾਡਾ ਕੱਲਿਆਂ ਦਾ ਹੋਵੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਨਾ ਮੰਨੇ ਇਹ ਅੰਦੋਲਨ 99% ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਵਪਾਰੀਆਂ ਦਾ ਉਦਯੋਗਪਤੀਆਂ ਦਾ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦਾ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਦਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਸਾਡੇ 99% ਲੋਕ ਸੰਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਣਗੇ ਜੇ ਇਹ ਮਤਵਲ ਕਾਨੂੰਨ ਲਾਗੂ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਜੇ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਹਟਾ ਜਾਣਾਂਗੇ ਤੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਸੌਖੇ ਰਹਾਂਗੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਾਡੀ ਸੌਖੀ ਰਹੂ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਸ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕੁੱਲ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਕਬਜ਼ਾ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਇੱਕ ਉਦਾਹਰਨ ਦੇਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸ਼ਹਿਰੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਰੋਂ ਦੇ ਬੋਤਲ ਦੀ ਤੇਲ 80 ਰੁਪਏ ਦੀ ਸੀ ਇੱਕੋ ਕਾਣੇ ਜੇ ਸਾਧ ਨੇ ਸਾਰੀ ਸਰੋਂ ਖਰੀਦ ਲਈ ਸਮਝ ਲੈ ਰਾਮਦੇਵ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਬੋਤਲ 180 ਦੀ ਅੱਜ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨੇ ਸਰੋਂ ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰ ਲਿਆ ਕੋਈ ਕਣਕ ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰ ਲਊਗਾ ਕੋਈ ਪਹਿਲਾਂ ਦੂਜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਹੈਗਾ ਸੀਗਾ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦਾ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਬਜ਼ਾ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਬਜ਼ਾ ਸਕੂਲਾਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਬਜ਼ਾ ਕੀ ਰੇਹ ਤੇਲ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਬਜ਼ਾ ਕਾਤੇ ਨਹੀਂ ਕਬਜ਼ਾ ਗੈਸ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਬਜ਼ਾ ਕੱਲੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਜ਼ਮੀਨ ਰਹਿ ਗਈ ਸੀ ਮੱਧ ਵਰਗ ਕੋਲੇ ਅਸੀਂ ਮਜ਼ਦੂਰ ਵੀ ਉੱਥੋਂ ਰੋਟੀ ਖਾ ਲੈਂਦਾ ਸੀ ਕਿਸਾਨ ਵੀ ਉੱਥੋਂ ਰੋਟੀ ਖਾ ਲੈਂਦਾ ਸੀ ਸ਼ਹਿਰੀ ਲੋਕ ਵੀ ਉੱਥੋਂ ਰੋਟੀ ਖਾ ਲੈ ਪਰ ਜੇ ਜ਼ਮੀਨ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਆ ਜਾਂਦੀ ਆ ਤਾਂ ਵਪਾਰ ਵੀ ਸਾਡਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਗਿਆ ਸਾਡੀ ਖੇਤੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਸਾਡੀ ਮੰਡੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਗਈ ਸਾਡਾ ਖਾਦ ਖੁਰਾਕ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਸਰਕਾਰ ਰੱਖਦੀ ਆ ਉਹ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਗਿਆ ਇਹ ਤਾਂ ਮਿਲਨੇ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕੁਛ ਇਸ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਅੰਦੋਲਨ ਦੀ ਹਮਾਇਤ ਵੀ 99% ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਹੈ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਅੰਦੋਲਨ ਚੱਲੀ ਜਾਂਦਾ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਵਰਕਰ ਨੇ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਲੋਕ ਨੇ ਸਾਨੂੰ 2-3 ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਪੈ ਰਹੇ ਨੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਵਰਕਰ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਘਰ ਦੀ ਕਬੀਲਦਾਰੀ ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਖੇਤੀ ਕਰਨਾ ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਲੜਨਾ ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹਨੇ ਢੀਠ ਲੋਕ ਕਰਿਆਗੇ ਅਸੀਂ ਚਿੰਤਕ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ 1 ਅਰਬ 30 ਕਰੋੜ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅਨਾਜ ਪੈਦਾ ਕਰਕੇ ਦੇਣਾ ਝੋਨਾ ਪੈਦਾ ਕਰਕੇ ਦਈਏ ਕਣਕ ਪੈਦਾ ਕਰਕੇ ਦਈਏ ਨਾਲੇ ਕੰਮ ਕਰਦਿਆਂ ਨਾਲੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਲੜਦਿਆਂ ਕੋਈ ਇਕੱਠ ਘਟਿਆ ਨਹੀਂਗਾ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ 'ਚ ਹੈ ਅਸੀਂ 5000 ਗਿਣਤੀ ਮਤਲਬ ਵੀ 5000 ਤੋਂ ਬੰਦਾ ਵੱਧ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਬਾਗ ਇਹਦੇ ਪਰ ਇਕੱਠ 50000 ਤੋਂ ਗਿਆ ਸਾਰਾ ਲੋਕ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਵਾਲੇ ਆ ਗਏ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤਾਂ ਖੇਤੀ ਤਾਂ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ ਪਰ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ ਮੇਰਾ 2 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਕਹਿਣ 'ਤੇ 200-300 ਬੰਦੇ ਇਕੱਠ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਵਾਬ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਆਈਂਦਾ ਨਹੀਂ ਗਾ ਮੈਂ ਦਿੱਲੀ ਜਾਣਾ ਗਾ ਪਰ ਸਾਡੇ ਵਰਕਰਾਂ ਨੇ ਜ਼ੋਰ ਪਾ ਲਿਆ ਫਿਰ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਗਾ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਐਸੀ ਜੀ ਕਿਤੇ 500 ਦਾ ਇਕੱਠ ਗਾ ਸਾਡਾ ਜੋ ਸਾਰਾ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ
स्नेह तो घट हो जो इन्नी गल कहती भी एक लीडर आ रहा जी सारी गलत करूँगा। लोगों का बहुत वधिया उत्साह च ने, लोगों ने भरोसा दवाया भी असं आवेंगे, कोई चिंता ना करो गल की। असं भी लोगों को कहने भी काम भी करो तो संघर्ष भी लड़ो भी इन्ना सा असं पूरा ध्यान ना चलते ना। बहुत वधिया सवाल करेगा, मैं पहले हूँ गल का जिक्र करता, साड़ी आबादी भारत की 1 अरब 30 करोड़ जदों जंग लग जाती है, जंग दे कई बार जानवर खाने पै जाते भी यार राशन मुक गया, पर फौज बचाउणी है, घोड़ा है कोई चीज़ है जानवर खा लो। हुण दसो कि पहला असी झोना पैदा करनों हट जाइए तो लोगों को 1 अरब लोग चौल खाते हैं भी पहला मार दिए उन्होंने, इहदा मतलब असी पैदा ना करिए तो फिर वो चौलों के नहीं मरणगे भुखे भुखे मरणगे। जिद्दे पानी मुक गया 2 साल में मुकदा 10 साल में मुकदा उदे उदे सोच लाँगे। देखो मेरी गल सुनो, पानी मुके च कुछ रहे, जिन्ना चिर पानी रहूगा साड़ी धारणा साडे किसानां दी साडे सुजुक मोर्चे दी असीं लोकां नूं अनाज पैदा करके देवांगे, सानूं जबानी बचे ना बचे असीं आपदे लोकां नूं भुखे मरदे नहीं देख सकदे। साढ़े मैं खुद आप आपदे हत्थी मैं वो जमाना देखा जो अमरीका तो कणक मंगाई थी, मक्सी लाल कणक वह कणक खाधी थी, असी साडे लोकां नूं भुखे मरदे जिते पानी मुक जू देख लाँगे देखी जाऊ, फिर कोई 100 साल सोचांगे, जो जमा पानी मुकगा फिर लोगों को कहेंगे फिर जिहड़ा देश तकड़ा होया उहदे कन्नी पवांगे भी दे सानूं अनाज खाण नूं, चाहे धक्के ना लिआउणा पै जाए। बादल एक मेरी गल अज स्टाक साढ़े को सिर्फ 3 साल का, असी बादल कर दीए 2 साल च मतलब साडा अनाज मुक जाना है, तो दसो फिर असी की करांगे। तो समझण दी थोड़ी जी साडा बथेरा साडे किहड़ा हुण जे असी झोना ला लिया हुण किहड़ा साडे कोल पैसे बचदे ने, असी कणक बीज लई किहड़ा पैसे बचदे ने, चलो तुसीं सोडे कहे मैं कहिंदा बस असी मक्की बीजी, मक्की 700 नूं खरीदी आ बीज बीज के भी कर लो गल की है, असी सूरजमुखी बीजा चक्या नहीं किसी ने, ये साडा ए झोने मजदूर ला देंगे नेगे कपैन बढ़ जाती है मोटर पर चली जाएगा ना ही लोगों का डंग ले जाता साडा काम मुक जाता गा। कदे नहीं हुंदा हुंदा नहीं सोचना चाहिए भी जरूरी असी जित्तांगे, कदे नहीं ये सोचना चाहिए भी जरूरी असी हारांगे। ये एक जंग आ, जंग दे विच किहड़े दा हत्थ उत्तों दी हो गया, मैं एक गल हुण वादा करके जाना साडा हत्थ उत्ते है, सरकार कुछ कहे साडा हत्थ उत्ते है, साडी एकता जथेबंदियां दी कोई असी बाहर अंदर असी कोई मर्जी बहस कर लीए, एक एक गल ते असी 3-3 मीटिंगा कर लैने भी जरा गल सुधारनी है अंदर, चाहे जो मेरे कहने का मतलब लड़िए चित्रो चित्री होइए बाहर असी जफ्फी पा के निकलते हैं, बाहर साड़ी एक होगी कि ना दूजे ने गल कर इस वक्त जिहड़े साडे लीडर अगवाई कर रहे हैं, मैनू तो उन्होंने बहुत माण फख्र हैगा, राजा लीडर साडा मैं पहला भी वह चेले रहा अज मैं तो उन्होंने लीडर ही मानता, ऐसे तरीके साडा लीडर लड़ रहा है मैं कहना कमाल कर रहा, जिहड़े असी माड़ा मोटा कामरेड विचार देख इन्हें साढ़े नाल वधिया लड़ाई है।